गांव के किनारे एक बहुत पुराना जंगल था। लोग कहते थे उस जंगल के बीच में एक चुड़ैल रहती है जो पेड़ काटने वालों से नफरत करती है। पर हर कोई ये बात बस एक अफवाह मानता था। एक दिन गांव का लकड़हारा हरिया सुबह सुबह अपनी कुल्हाड़ी लेकर जंगल चला गया। वो गरीब था और उस दिन उसे ज्यादा लकड़ियां चाहिए थी ताकि घर का चूल्हा जल सके। जंगल के अंदर जैसे जैसे हरिया जंगल के भीतर गया, वो देखता है कि पेड़ों के बीच एक अजीब सन्नाटा है। कोई पक्षी नहीं, कोई हवा नहीं, बस सूनी खामोशी। वो पेड़ काटना शुरू करता है। हर वार की आवाज पूरे जंगल में गूंजती है। अचानक कहीं दूर से एक औरत की धीमी हंसी सुनाई देती है। हरिया रुकता है, चारों तरफ देखता है, कोई नहीं। वो सोचता है शायद उसका भ्रम है और फिर से पेड़ काटने लगता है। अजीब निशान। जब वो अगला पेड़ काटने जाता है, वो देखता है उस पेड़ के तने पर किसी ने लाल खून से लिखा है, यह मेरा घर है, इसे मत काट। हरिया डर तो जाता है मगर कहता है, जो भी हो मुझे काम तो करना ही है। वो कुल्हाड़ी उठाता है, पर तभी कुल्हाड़ी खुद उसके हाथ से गिर जाती है। वो झुककर उसे उठाने जाता है तो पीछे से ठंडी सांस उसके कानों से टकराती है। एक आवाज आती है, क्यों काट रहा है मेरे पैर? हरिया पलटता है। वहाँ एक औरत खड़ी है, सफेद कपड़े, खुले बाल और आंखें बिल्कुल काली। मुक्त है। हरिया कांपते हुए पूछता है, तू कौन है? वो मुस्कुराती है, मैं इस जंगल की रखवाली करती हूँ। जब तुम लोग पेड़ काटते हो तो मेरे बच्चे मरते हैं। अब तुझे भी महसूस होगा वो दर्द। वो अपना हाथ बढ़ाती है और अचानक हवा का झोंका आता है। पेड़ों की शाखाएं हिलने लगती है, जैसे हर पेड़ जिंदा हो गया हो। हरिया भागने लगता है मगर उसके पैरों के नीचे की जमीन मुलायम हो जाती है, जैसे मिट्टी उसे अंदर खींच रही हो। तालाब का डर। किसी तरह वो खुद को छुड़ाकर भागता है और तालाब के पास पहुंच जाता है। वो पानी पीने झुकता है, लेकिन पानी में उसका चेहरा नहीं, बल्कि वही चुड़ैल की शक्ल दिखती है। वो हंसते हुए कहती है, अब तू भी यही रहेगा मेरे साथ। हरिया चीखता है और उसी पल उसे पानी के अंदर खींच लिया जाता है। तालाब फिर शांत हो जाता है, जैसे कुछ हुआ ही न हो। अगली सुबह। अगले दिन गांव वाले जब जंगल में लकड़ी लेने जाते हैं तो उन्हें एक पेड़ के नीचे हरिया की कुल्हाड़ी और उसकी टोपी मिलती है। पेड़ पर ताजा निशान खुदे होते हैं। जो जंगल को काटेगा, जंगल उसे निगल जाएगा। और तब से कोई भी उस जंगल